गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम न्यू कार लेने जा रहे हैं। ये मेरी मम्मा, ये मेरी दोनों बहनें और ये मेरे पापा जो कार लेंगे। तब हम आपको मिलते हैं जब कार लेंगे। जब हम पहुंच गए अपनी कार लेने के लिए। गाइस, हम अपनी कार लेने जा रहे हैं न्यू।